तू अपनी खूबियाँ ढूंढ, क्योंकि खामियां निकालने के लिए तो लोग हैं ना। अगर रखना है कदम तो आगे रख, क्योंकि पीछे खींचने के लिए तो लोग हैं ना। सपने देखने तो ऊंचे देख, क्योंकि नीचा दिखाने के लिए तो लोग हैं ना। और अगर प्यार करना है तो अपने आप से और परमात्मा से कर, क्योंकि नफरत करने के लिए तो लोग हैं ना। हमें फोकस अच्छाई पे करना है, जो हम अच्छा कर सकते हैं वो करिए, आगे बढ़िए। आपकी बुराइयां होंगी, लोग आपको पीछे खींचेंगे, लोग आपकी बदनामियां करेंगे, क्योंकि जितना आप आगे